पे 7,000 लोग हो गए हैं। अब दूसरे लोगों का आना यहाँ पे बंद करें, क्योंकि अब आपके लिए लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा हो जाएगी। नहीं, लेकिन यहाँ पे बात सुनो भाई, यहाँ पे जो ये लालू लाशारी के लोग जो यहाँ के बैठे हैं, कोई जाफरी फैमिली है, 100-150 लोग बैठे थे, वो तो किसी तरह यहाँ से करवा के अपने घरों को भेजे ना, वो तो आप करें ना, बनाओ। और इनका फुल जो है ना बिजली का बंदोबस्त करके दो इनको, ठीक है, ठीक। हाँ